अक्सर हाथों के पटाखे निकालते वक्त आपको भी इनकी आवाज सुनाई देती होगी, जिस पर कुछ लोगों का मानना है कि ये हड्डियों के क्रैक होने की आवाज होती है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि ये आवाज हड्डियों की नहीं बल्कि हड्डियों के दरमियान बनने वाले बबल्स की होती है। दरअसल हमारी हड्डियों के दरमियान एक साइनोवियल नामी फ्लूइड होता है जो हड्डियों को खिंचाव से रोकता है, और जब हम अपने हाथ हिलाते हैं तो इस फ्लूइड में टाइम टू टाइम बबल्स बनते रहते हैं, जिन्हें फिर जब हम फोड़ते हैं तो ये आवाज सुनने को मिलती है।